ચારધામ યાત્રા વચ્ચે ગુરુવારે ઉત્તરકાશીમાં એક હેલિકોપ્ટર ક્રેશ થયું છે આ અકસ્માતમાં છ લોકોના મોત થયા છે આ સેવન સીટર હેલિકોપ્ટર ની પાસે ક્રેશ થયું છે ઘટનાની જાણ થતાં પોલીસ અને ડિઝાસ્ટર મેનેજમેન્ટની ટીમ ઘટના સ્થળે પહોંચી ગઈ હતી હાલ દુર્ઘટનામાં લોકોનું રેસ્ક્યુ ઓપરેશન કરવામાં આવી રહ્યું છે મળતી માહિતી મુજબ હેલિકોપ્ટર પ્રાઇવેટ કંપની એરોટ્રાન્સ કંપનીનું હતું જેમાં સાત લોકો સવાર હતા बता दो ये गंगनानी एक जगह पड़ती है जो नागदेव का मंदिर है संकीर्ण रास्ता है और जिसमें हॉलीकॉप्टर अक्सर यहीं से गंगोत्री के लिए आया जाया करते हैं और इसमें जो लगभग सुबह नौ बजे की घटना है नौ बजे घटने के बाद जिस तरह से घटना हुई है तो इसमें ये बताया जा रहा है कि इसमें सात लोग सवार थे सात लोगों में से सातों में से चार चार पुरुष और दो महिलाएं थी और इसमें एक पायलट था तो जिसमें ये बताया जा रहा है कि एक घायल है और छह लोग छह लोगों की मतलब इस तरह से बताई जा रही है और अभी जो एक घायल है घायल को अभी उसकी पुष्टि नहीं हुई है और आपदा प्रबंधन और एस डी आर और पुलिस प्रशासन मौके पे है तो जो घायल है उसको जिला अस्पताल में लाने का प्रयास किया जा रहा है तो अभी जो क्रैश हुआ है हेलीकॉप्टर इससे अभी कारणों का पता नहीं चल पाया है तो कहीं ना कहीं जिला प्रशासन और आपदा प्रबंधन अभी मौके पे है तो अभी देखना होगा कि किस तरह से जानकारियां आती है